ठंडी रात थी, हवा हड्डियों को चीरती सी लग रही थी। मैं एक सुनसान गली से गुजर रहा था जब मेरा पैर किसी चीज से टकराया। नीचे झुका तो मेरी चीख गले में ही दब गई। वह एक हाथ था, कलाई से कटा हुआ, नाखून लंबे और गंदे थे। उसकी त्वचा सड़ चुकी थी, हड्डियां साफ दिख रही थी, लेकिन सबसे भयानक उसकी आंखें थी। वे खुली हुई थीं, खून से लाल और मुझ पर गड़ी हुई थीं। मैं पीछे हटने ही वाला था कि उसने मेरा नाम पुकारा। मेरा नाम, एक कर्कश फुसफुसाते स्वर में, जैसे मिट्टी के नीचे से आ रहा हो। मैं वहीं जम गया, पैरों में जड़ हो गया। उस हाथ ने धीरे धीरे मेरी ओर बढ़ना शुरू किया, उसकी उंगलियां मरोड़ती हुई, जैसे कुछ कहना चाहती हो। मत डर, उसने फिर कहा, मैं तुझे नुकसान नहीं पहुंचाऊंगी, मैं बस बात करना चाहती हूँ। उसकी आवाज में एक अजीब सी मिठास थी, सड़ी हुई मछली और सूखे फूलों जैसी। मैं जानता था कि भागना चाहिए, लेकिन मेरा शरीर हिल नहीं रहा था। मैं उसकी ओर घूरता रहा, उसकी कहानी सुनने के लिए मजबूर हुआ। वे मुझे मार डालना चाहते थे, उसने कहा। उन्होंने मेरे हाथ काट डाले ताकि मैं उनका विरोध न कर सकूं। लेकिन मैं मर नहीं रही, मैं वापस आ गई हूँ। उसने मुझे बताया कि कैसे उसके मालिकों ने उसे प्रताड़ित किया, कैसे उन्होंने उसे जानवरों की तरह इस्तेमाल किया। उसने बताया कि कैसे उसने बदला लेने की कसम खाई, कैसे वह उनकी खुशियों को उनकी आंखों के सामने मिटा देगी। उसकी आवाज में गुस्सा था, दर्द था और एक भयानक सी खुशी भी थी। मैं उसकी कहानी सुनता रहा, मेरी रीढ़ की हड्डी में ठंड लगती रही। फिर उसने मेरी ओर देखा, उसकी आंखों में एक सवाल था, क्या तुम मेरी मदद करोगे? मैंने कुछ नहीं कहा, बस उसकी ओर घूरता रहा। क्या मैं उसकी मदद कर सकता था? क्या मैं इस सड़े हुए बदबूदार हाथ से बदला लेने में उसकी मदद कर सकता था? उसने मेरा जवाब नहीं सुना, उसे जरूरत नहीं थी। उसने मेरा हाथ पकड़ लिया, उसकी त्वचा मेरी त्वचा से जल गई। फिर एक झटके में मैं उसके शरीर में था। उसकी सड़ी हुई आंखें मेरी आंखें बन गईं, उसकी टूटी हुई उंगलियां मेरी उंगलियां बन गईं। मैं अब वह हाथ था, मैं अब उसका बदला था, और मैं जानता था कि मैं जो करूंगा वो भयानक होगा। मैं अपनी कहानी यहीं खत्म करूंगा, क्योंकि जो हुआ वो शब्दों में नहीं बताया जा सकता। सिर्फ इतना जानिए कि उस रात उस सुनसान गली में एक हाथ ने बदला लिया, और जो भी उसके रास्ते आए वे कभी नहीं भूले।